एक छोटी सी बिल्ली थी, कुहू। रोज छत पर लटकी घंटी से खेलती और हवा के साथ खुश हो जाती। जब घंटी बजती, कुहू की आंखों में चमक आ जाती, जैसे पूरी दुनिया उसी आवाज में हो। एक दिन आया एक बिल्ला, रिन। वो चुपचाप घंटी के नीचे बैठता, सिर्फ कुहू को खुश देखने के लिए। रिन ने कभी घंटी नहीं छेड़ी, क्योंकि उसे आवाज से ज्यादा कुहू की मुस्कान प्यारी थी। एक रात घंटी टूटकर गिर गई। कुहू उदास हो गई। छत बिल्कुल खाली लगने लगी। तब रिन ने धीरे से म्याऊं किया, बिल्कुल घंटी जैसी आवाज में। कुहू ने उसे देखा और मुस्कुरा उठी। उस दिन कुहू ने समझ लिया, प्यार चीजों में नहीं होता, प्यार एहसास में होता है।